फाइनली दोस्तों ट्रेन चल रही है। तो हम लोग न्यू जलपाईगुड़ी को बाय बाय कर रहे हैं एनजेपी को, और कटिहार की तरफ जा रहे हैं। तो ये सफ़र देखते हैं न्यू जलपाईगुड़ी टू कटिहार तक कौन कौन सा स्टेशन आता है और कैसे कैसे हम लोग इसका नज़ारा को एंजॉय करते चले जाएंगे। ठीक है, तो ट्रेन चल पड़ी है। अच्छा, हम लोग इस साइड पे थे तो इस तरफ ओके। तो ये स्टेशन की तरफ जा रहा है एनजेपी। अच्छा, हम लोग प्लेटफॉर्म की तरफ बढ़ रहे हैं आगे। चलिए प्लेटफॉर्म क्रॉस कर, ये बिहार का फर्स्ट ब्रिज क्रॉस कर रहे हैं। आ रहे थे तो ये आपका मान लीजिए एक ब्रिज है जिसे हम लोग अभी जस्ट क्रॉस कर दिए। तो आगे नेक्स्ट स्टेशन नज़र आ रहा है। आई थिंक नेक्स्ट स्टेशन आगे होगा। तो ये दूसरा स्टेशन है जो कि हम लोग पहुंच चुके हैं। यहाँ पर शुगर भी पटरी पर चलता है, कोई रोक टोक नहीं है इन लोगों को। गाइस, हम लोग कॉफ़ी पी रहे हैं। तो ये कॉफ़ी वाला किधर चला गया। अभी तकरीबन कितना बज गया? आपका बज गया है 4:30। थोड़ी बहुत कॉफ़ी पी रहे हैं। कॉफ़ी अच्छा है भाई, कॉफ़ी अच्छा है। बन गया। ये क्या है? कंप्लेंट किया तो उसका फोन काट देगा। हाँ, झालमुरी खाने ना, इसमें खाना है ना, खाओ ना। 10 का इधर भी दे दीजिए। कैसे बनाते हैं झालमुरी? कैसे बनाता है? खाओ ना, खाओ। तो ये पैसा है कि नहीं? जल्दी करिए, गाड़ी स्टॉपेज आ गया। स्टॉपेज आ गया? हाँ, ठीक है। आज जो श्याम का पैसा गया, श्याम का पास, समझा? लीजिए लीजिए लीजिए, पैसे निकालने ना पहले। मुद्रा कहाँ? पैसा हमारे पास ना रखे से होली झोली लग गई। खुजरा तो नहीं है तो मेरे पास चेंज। 10 ही तो है। 10 रुपया आपका पास नहीं है भैया? नहीं, एक चेंज आपके पास। अच्छा, हमारे उधर से घूर के इधर ही हम। तो चला क्या, चेंज नहीं है जिसके कारण से। तो ये बहुत तीखा है, झालमुरी खा रहे हैं।
झालमुड़ी तो खत्म हो गया, पानी पी रहा हूँ। तो यही पानी पीते हैं। 8 बजे ट्रेन में आ गया था, लौट के बाद फोन किया था तो 8:05 जो था ना तो मेरे पास आ गया था। 8:05 था ना। किशनगंज आई थिंक पहुंच चुके हैं। ये आपका किशनगंज। किशनगंज में आदमी लोग इधर इधर से आ रहे हैं, तो ये आई थिंक किशनगंज होगा। नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन ये किशनगंज हम लोग पहुँच चुके हैं। तकरीबन अभी 5:40 हो गया है और हम लोग चढ़े थे 3 PM। अभी 5 PM हो चुका है। किशनगंज में बहुत सारे आदमी जाते हुए दिख रहे हैं। तो ये है भीड़ नज़ारा बहुत सारा। मूव आउट कर रहा है, तो हम लोग किशनगंज पहुंच चुके हैं। अभी इधर भीड़ होने वाला है, बहुत सारा लग रहा है ना। कैसा है? हेलो, यस। तो किशनगंज में आई थिंक बहुत सारे आदमी लोग चढ़ेंगे। यहाँ से दिखेगा आपका किशनगंज का बोर्ड। ये रहा आपका किशनगंज। तो यहाँ पर समोसा वाला भी आया है, समोसा लेके आया है। समोसा, समोसा के साथ मिर्च भी मिलता है आपका। बहुत भीड़ है इधर, समझ नहीं आ रहा है।